जब एक प्लेन क्रैश होता है तो उसमें मौजूद लोगों का बच पाना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि किसी भी पैसेंजर के पास जिंदा बचने के लिए पैराशूट ही नहीं होता, जिसके कारण इंजीनियर डिटेचेबल कैबिनेट टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे हैं। इसमें प्लेन को कुछ इस तरह से डिजाइन किया जाएगा कि जब भी कभी हवा में प्लेन में कोई इमरजेंसी होगी तो पायलट के सिर्फ एक बटन दबाते ही पूरा पैसेंजर सेक्शन अलग हो जाएगा और फिर 2 बड़े पैराशूट की हेल्प से पैसेंजर केबिन जमीन पर, यहां तक कि पानी में भी सेफली लैंड हो जाएगा और लोगों की जान बच जाएगी।